अगर एक बार ब्लूटूथ लेते हैं अपने मोबाइल में आप कनेक्ट करते हैं तो आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम आता होगा कि आप जब अपने मोबाइल में कनेक्ट करते होंगे तो वन साइड आपको ये साउंड देता होगा और वन साइड नहीं देता होगा, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे में होता क्या है कि आपको सबसे पहले आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप अपने मोबाइल के सेटिंग पे जाइएगा, सेटिंग, तो उसके बाद में आपको सेटिंग में आना होगा। सेटिंग में आने के बाद में आपको क्या करना होगा, जैसे ही सेटिंग में आइए, सेटिंग पे आने के बाद फिर आपको यहाँ पे एक चीज ढूंढना होगा जो कि मैं आपको बता देता हूँ कि सबसे पहले आपको एडिशनल सेटिंग ढूंढना होगा। जैसा कि अभी देख रहे हैं आपका मोबाइल में, आपका मोबाइल जो भी हो तरह तरह का मोबाइल होता है, तो आप अपने मोबाइल में सबसे आप अपने मोबाइल में सबसे पहले एडिशनल सेटिंग ढूंढ लीजिए। एडिशनल सेटिंग के बाद आपको क्या करना होगा कि यहाँ पे जाकर आपको एक चीज और ढूंढना होगा। देखिए यहाँ पे नीचे की ओर आइएगा और यहाँ पे आने के बाद में आप देखिए एसेबिलिटी यहाँ पे ढूंढिएगा। एसेबिलिटी में जैसे ही जाइएगा तो यहाँ पे आप देखिए जनरल विजन हेयरिंग हेयरिंग में जाइएगा। देखिए यहाँ पे आप जैसे ही आइएगा तो यहाँ पे मोनो और ये सेटिंग है, ठीक है। तो दोस्तों इसको ऑन कर लीजिए। ऑन करने के बाद में आप इसको देखिए इसको बीच में कर लीजिएगा, ठीक है। नहीं तो जैसे राइट कीजिएगा तो राइट का आपका स्पीकर बजेगा, लेफ्ट में तो लेफ्ट का बजेगा, ठीक है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, बीच में कर फिर इसको ऑफ कर लीजिएगा। ऑफ करने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सही हो जाएगा।